हेलो, नमस्कार। आप सबका स्वागत है और दोबारा से स्वागत है आपका। आज हम आपके लिए लेके आए हैं विलियम बटलर यीट्स द्वारा रचित कविता व्हेन यू आर ओल्ड। इससे पहले कि हम पोइम की तरफ चलें, आप सबसे निवेदन है कि आप कृपया करके सब्सक्राइब और शेयर बटन पर ज़रूर टैप करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। विलियम बटलर यीट्स, June 13, 1865 and January 28, 1939 was an Anglo-Irish poet and dramatist. He studied poetry in his youth and was fascinated by English legend, occultism and mysticism. He was an average school student but later emerged one of the greatest poets of English literature. विलियम बटलर यीट्स जून 13, 1865 में पैदा हुए और उनकी मृत्यु 28 जनवरी 1939 में हुई। वो एंग्लो आयरिश पोइट थे। पोइट के साथ साथ में उन्होंने ड्रामे भी बहुत सारे लिखे हैं। उन्होंने पोइट्री अपने बचपन से स्टार्ट की थी, लेकिन आयरिश लेजेंड्स, बड़े बड़े लेजेंड जो थे, और ख़ासकर वहाँ पे जो मिस्टिसिज्म है, जिसको हम रहस्यवाद बोलते हैं, मिस्ट्रीज की दुनिया वहाँ पे, और अकल्टिज़म की जो बात करी, दैट इज़ मैजिशियंस एंड मैजिक्स, उससे वो काफ़ी प्रभावित थे। उससे उसका उनके ऊपर बहुत ज़्यादा असर था। अपने स्कूल के दौरान वो काफ़ी एवरेज स्टूडेंट थे, मध्यम दर्जे के स्टूडेंट थे, ना ज़्यादा काबिल थे और ना ज़्यादा नालायक थे। लेकिन बाद में वो इंग्लिश लिटरेचर के एक महान कवि और महान शायर हो गुजरे हैं। ईट्स वॉज मैडली इन लव विद मॉड गॉन हु नेवर रिस्पॉन्ड हिम। एक मॉड गॉन नाम की एक आयरिश रिवोल्यूशनरी एक वुमेन थी, उनका नाम था मॉड गॉन। उन्होंने आयरलैंड के अंदर जो क्रांति हुई थी उसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया था, यानी उसको लीड किया था। तो उनसे उनको काफ़ी प्यार था, और लेकिन जो आपके पास मॉड गॉन है, उन्होंने शायद उनको रिस्पॉन्स नहीं किया था। ठीक है। When you are old and grey and full of sleep and nodding by the fire, take this book and slowly read and dream of the soft look your eyes had once and of their shadows deep. How many loved your moment of glad grace and loved your beauty with love false or true. When you are old and grey and full of sleep, जब तुम बूढ़ी हो जाओगी, जब तुम्हारे बाल सफ़ेद हो जाएंगे और तुम्हें बहुत सारी नींद आएगी, आराम करना पसंद करोगी, उस समय आग के पास बैठना और हचकोले लेना। नॉडिंग विद द फायर मतलब हचकोले लेना वहाँ पर। और जो मेरे द्वारा लिखी गई ये पुस्तक है, जो किताब है, जो मैंने आपके लिए लिखी है, पोइमों की जो किताब मैंने लिखी है, इसको लेना और धीरे धीरे करके पढ़ना, आहिस्ता आहिस्ता करके पढ़ना, और फिर सोचना, फिर ख्वाब लेना उस नाजुक निगाह के, उन नाजुक निगाहों के जो कभी तुम्हारी आंखों में हुआ करती थी। सॉफ्ट लुक योर आइज हैड वंस, जब कभी तुम्हारी आंखों में हुआ करती थी, और उनकी शेडोज डीप, और उनका गहरा काला रंग, यानी सुरमई आँखें। वैसे जवानी में आदमी की जो पलकें होती हैं और जो आईब्रोज वगैरह जो भी होते हैं, वो काफ़ी गहरे काले रंग के होते हैं। और नशीली आँखें, शायर उनकी उन नशीली आँखों में डूब जाना चाहते थे। कहते हैं उनको याद करना, अपनी खूबसूरती को याद करना, जब कब तुम काफ़ी खूबसूरत हुआ करती थी, उनकी तारीफ़ करते हैं। उस तरफ ध्यान देना कि तुम्हारी आँखें कितनी नशीली और सुरमई हुआ करती थी। अब तो बूढ़ी हो चुकी हैं, अब तो वो सब कुछ ख़त्म हो गया, सब समाप्त हो गया है। आगे कहते हैं, हाउ मैनी लव्ड यूर मोमेंट्स ऑफ ग्लैड ग्रेस। कितने ही लोगों ने आपसे प्यार किया, बहुत प्यार किया, लेकिन प्यार कब किया? उन मोमेंट्स के साथ प्यार किया, उन लम्हों के साथ प्यार किया जब तुम काफ़ी खुश हुआ करती थी, खूबसूरत हुआ करती थी, प्यारी हुआ करती थी, जब तुम्हारे अंदर खुशी थी, जब तुम खुश होती थी, खूबसूरत हुआ करती थी। उस टाइम कितने ही लोगों ने तुम्हें चाहा, कितने ही लोगों ने तुम्हें प्यार किया। वैसे भी वो रिलेशनरी थी, और कितने ही लोगों ने उनको देखा भी हो कि सच में कितने लोगों ने उनको चाहा भी होगा।
एंड लव्ड योर ब्यूटी विद लव फॉल्स ट्रू, और तुम्हारी खूबसूरती से प्यार किया। सच्चा भी हो सकता है और झूठा भी हो सकता है। प्यार सच्चा भी हो सकता है और झूठा भी हो सकता है, लेकिन उन्होंने जो प्यार किया वो सिर्फ तुम्हारी ब्यूटी से प्यार किया, तुम्हारी खूबसूरती से प्यार किया, सिर्फ खूबसूरती से प्यार किया। बट वन मैन लव्ड द पिलग्रिम सोल इन यू, लेकिन एक आदमी ने तुम्हारे अंदर पवित्र आत्मा को चाहा, तुम्हारे अंदर पवित्र रूह को चाहा, पाक रूह को चाहा, और वो एक ही आदमी था। अब इसने रूह को आपके पास, पिलग्रिम तो यात्री होता है, लेकिन यहाँ पर पवित्र आएगा। रूह जो है वो पवित्र ही होती है, उसको चाहा, यानी उसने जो शायर हैं उन्होंने उससे सच्चा प्यार किया, दिल से मोहब्बत की, इश्क़ हकीकी बोलते हैं उसको, वो किया उन्होंने। एंड लव्ड द सॉरोज ऑफ योर चेंजिंग फेस, और तुम्हारे चेहरे पर आई हर उस परेशानी को भी चाहा, यानी जब तुम दुख में थी, जब तुम परेशान थी, उस दुख को भी चाहा, उससे भी प्यार किया। यानी शायर जो हैं उन्होंने उनसे सच्ची मोहब्बत की है और उनको आई हर मुसीबत को उन्होंने चाहा है, उनके दुख और दर्द को समझा है, ना कि बाकियों की तरह जिन्होंने उनकी ब्यूटी को चाहा था, उनकी खूबसूरती को चाहा है। ये दिल से उनसे प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं। एंड बेंडिंग डाउन बिसाइड द ग्लोइंग बार्स, और वहाँ पे थोड़ा झुक जाना, जहाँ पे आग जल रही होगी ना, आग चूल्हे के पास जहाँ अंगीठी होती है, बोलते हैं आग जलाते हैं जहाँ पे, वहाँ पे जो बार्स होंगे, जलती हुई लकड़ियाँ जो होती हैं, बार्स यहाँ पे बात करी गई है, वो जल रहे होंगे, उनमें से आग निकल रही होगी, उस तरफ थोड़ा सा झुक के क्या करना है। मरमर ए लिटिल सैडली हाउ लव फ्लैट, उस समय थोड़ा सा बोलना, अपने आप से बोलना, अपने आप में सोचना कि किस तरह से तुम्हारा प्यार उड़ गया, चला गया, तुम्हें छोड़ के चला गया, यानी शायद की मृत्यु हो गई। मरने के बाद की याद दिला रहे हैं उसको कि कैसे जब मैं चला जाऊंगा, छोड़ के चला जाऊंगा, फिर ध्यान करना, फिर सोचना कि किस तरह से तुम्हारा प्यार तुम्हें छोड़ के चला गया। एंड पीस्ड अपॉन द माउंटेन्स ओवर हेड, और दौड़ लगाई उसने पहाड़ों के ऊपर से, पहाड़ों के ऊपर से, पहाड़ों की चोटियों के ऊपर से बहुत दूर जाके, कहाँ जाके छुप गया वो। एंड हिट फेस एमिड ए क्राउड ऑफ स्टार्स, और अपने आप को कहाँ छुपा लिया उसने, सितारों के बीच में। हिट छुपा देना, फेस एमिड मतलब होता है अमंग, स्टार्स के झुरमुट के बीच में जाके छुप गया, चला गया। वहाँ से भी वो अपने प्यार को चाह रहा है, वो बूढ़ी भी हो गई हैं, वो वहाँ से भी उनको चाहता रहेगा। चलिए पोएम को एक बार दोबारा से पढ़ते हैं, पढ़ने में थोड़ा मज़ा आता है और पढ़ भी लेना चाहिए। कहता है, When you are old and grey and full of sleep, and nodding by the fire, take this book and slowly read and dream of the soft look your eyes had once, and of their shadows deep. How many loved your moments of glad grace, and loved your beauty with love false or true. But one man loved the pilgrim soul in you, and loved the sorrows of your changing face, and bending down beside the glowing bars, murmur a little sadly how love fled, and paced upon the mountains overhead, and hid face amid crowd of stars. इसके साथ ही आपकी पोएम जो है समाप्त हुई। अगली पोएम के साथ फिर आपके साथ हाजिर होंगे, लेकिन तब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब करना,
और शेयर करना नहीं भूलना है और सब्सक्राइब बटन पे ज़रूर टैप करना है। धन्यवाद।